और अब बात करेंगे चमोली की, जहां तीसरे दिन भी रेस्क्यू ऑपरेशन चल रहा है। जिस तरह से यहां एवलांच आया था, कई मजदूर फंस गए थे। 4 जिंदगियों को बचाने के लिए अब भी जद्दोजहद की जा रही है। बता दें कि हेलीकॉप्टर से रेस्क्यू ऑपरेशन चलाया जा रहा है। सेना के जवान लगातार रेस्क्यू ऑपरेशन में जुटे हुए हैं, क्योंकि भारी स्नोफॉल चल रहा था। इसके चलते काफी बड़ी चुनौती थी ये रेस्क्यू ऑपरेशन, लेकिन फिलहाल अब यहाँ धूप निकल आई है और ऐसे में एयरलिफ्ट कर इन सभी मजदूरों को अस्पताल ले जाया जा रहा है।